शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, नॉलेज फैक्ट्री में खुश आमदीद। नाज़रीन, छींक एक ऐसा कुदरती अमल है जिससे हम सब का वास्ता पड़ता रहता है। छींक क्यों आती है, इसकी क्या वजूहात हैं, इस पर बात करते हैं। हज़रात, छींक इंसानी जिस्म के लिए इंतहाई अहमियत रखती है। साइंसी तहकीक के मुताबिक जब हमें छींक आती है तो नाक के अंदर बैक्टीरिया और वायरस बाहर निकलते हैं और हमारा जिस्म जरासीम से पाक हो जाता है। छींकने के दौरान हमारी आंखें बंद हो जाती हैं और साथ ही हमारे सीने से भी हवा मुंह और नाक के रास्ते पूरे जोर के साथ जिस्म से बाहर खारिज होती है। इस दौरान हमारा सांस चंद लम्हों के लिए रुक जाता है। मुसलमान छींक मारने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं, जिसका मानी है अल्लाह का शुक्र है, इसने हमारी सांस को दोबारा चलाया। न सिर्फ मुसलमान बल्कि दुनिया के दीगर मज़ाहिब के अफराद भी पैदा करने वाले का शुक्र दुआया कलमात से करते हैं। छींक के बारे में एक इंतहाई दिलचस्प बात यह है कि हम सोने के दौरान छींक नहीं मारते। साइंसदानों का कहना है कि अगर छींक आए तो इसे रोकें मत, क्योंकि इस तरह खून और दिमाग की शरियानों पर दबाव आएगा और ये सेहत के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है। माहिरीन का कहना है कि छींक के दौरान हमारी नाक से 5000 कतरे फी घंटा की रफ्तार से निकलते हैं और हवा में 10 मिनट तक मौजूद रहते हैं। इस दौरान वहां पर मौजूद किसी भी फर्द के जिस्म में ये कतरे दाखिल होकर नज़ला जुकाम का बायस बन सकते हैं। प्रिंस चार्ल्स हॉस्पिटल की तहकीक में बताया गया कि छींक या खांसी के जरिए खारिज होने वाले जरासीम 12 फुट दूर तक जा सकते हैं और 10 मिनट तक वहां मौजूद रह सकते हैं। तहकीक में यह भी बताया गया कि छींक आने या खांसने पर अपने मुंह को ढांप लेना दीगर अफराद को नज़ला जुकाम के जरासीमों से बचा सकता है। ख़वातीन व हज़रात, ये वो एहतियात हैं जो सुन्नत नबवी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में भी हमें मिलती है और इस हवाले से कई अहादीस भी मौजूद हैं। इस तहकीक के दौरान ये जायजा लिया गया था कि छींक या खांसी के दौरान खारिज होने वाले जरासीम किस तरह लोगों पर असरअंदाज होते हैं। तहकीक के मुताबिक बीमारी से उठने वाले अफराद इस तरह के जरासीम से ज्यादा जल्द मुतासिर हो सकते हैं, क्योंकि इनका जिस्मानी दिफाई निज़ाम कमजोर हो चुका होता है। रिसर्चर्स का कहना है कि जैसे ही छींक के दौरान खारिज होने वाला मवाद हवा में जाता है, वो तेजी से खुश्क, सर्द और हल्का हो जाता है, जिसकी वजह से वो फिजा में देर तक मौजूद रहता है। ख़वातीन व हज़रात, जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ कि छींक एक ऐसा कुदरती अमल है जिसको हम रोक नहीं सकते, ताहम कुछ एहतियाती तदाबीर मौजूद हैं जिन पर अमल करके हम इसको कम ज़रूर कर सकते हैं।